हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों, आज आपके लिए Redmi 13C फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। तो आज के टॉपिक में दोस्तों हम बात करेंगे कि आपके फ़ोन में जो टैप साउंड आता है, जैसे कि दोस्तों आप कोई भी एप्लीकेशन को टैप करते हैं और आपको साउंड आता है, तो साउंड को आप कैसे बंद करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग ओपन करेंगे। जैसे कि दोस्तों हम जो भी चीज़ को टैप करते हैं साउंड होता है, उस साउंड को आज ऑफ करेंगे। तो सिंपली जाना है हमें यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे, तो टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों थोड़ा स्क्रॉल करते चलेंगे और यहाँ पे जाएंगे हम एडिशनल सेटिंग वाला ऑप्शन शो होता है, सिंपली इसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों सिंपली हमें यहाँ सेकेंड ऑप्शन शो हो रहा है, देख पा रहे हैं टैप साउंड। तो इसको जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो आपके फ़ोन में, जैसे कि देख पा रहे हैं कि आपके फ़ोन में टैप साउंड बंद हो चुका है। तो इस प्रकार से आप अपने फ़ोन में टैप साउंड को जैसे ही ऑफ करेंगे तो आपके फ़ोन में टैप साउंड बंद हो जाएगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।